हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर ज्योति नेचुरोपैथिस्ट। आज प्राकृतिक चिकित्सा के द्वारा सर्दी जुकाम कैसे ठीक किया जाए वो मैं बताने जा रही हूँ। तो पहले तो हम कारण जान लें। और सर्दी और जुकाम ये हमारे फ्रेंडली डिसीज़ हैं, यानी इनके द्वारा प्रकृति हमारे शरीर के टॉक्सिन्स निकालती है, तो कभी इनको बीमारी नहीं समझना चाहिए। चलिए फिर इसके कारणों पर आते हैं। तो इसके मुख्य कारण हैं ज़रूरत से ज़्यादा भोजन करना, भी एक बहुत बड़ा कारण है। तो जितना हमारा डाइट है उससे थोड़ा सा कम भोजन करना चाहिए, पका खाना, जिससे पेट जरूर साफ रहे। दूसरी चीज़ फिजिकल एक्टिविटी, एक्सरसाइज है। और दूसरी फिजिकल एक्टिविटीज़ रनिंग करना, वॉक करना या फिर घरेलू काम करना, ये सब भी बहुत ही आवश्यक है। तीसरा, तेल मिर्च मसाले, मिठाई, तली चीज़ें, ये सब ज़्यादा खाना भी सर्दी होने का बहुत बड़ा कारण है। सलाद कम खाना, ये भी एक बहुत बड़ा कारण है, क्योंकि इसकी वजह से हमारा पेट नहीं साफ रहता है। तो चलिए आते हैं इसको ठीक कैसे किया जाए। तो सर्दी तो सामान्य 3 दिन में ठीक हो जाती है और इसको ठीक करना बहुत ही आसान है। हाँ, नज़ला जुकाम जो है, क्योंकि जब हमने सर्दी को दबा दिया और उस समय भी हम चावल, दाल, तेल मिर्च मसाले, बिस्किट ये सब खाते रहते हैं, तो निरंतर नया कफ बनता रहता है। तो इसको ठीक करना थोड़ा कठिन हो जाता है। तो सर्दी को ठीक करने के लिए हमें दिन भर में 8 गिलास गुनगुना पानी पीना है। दूसरी चीज, यदि उबली सब्जियां ज़्यादा खाना है, यानी सूप के रूप में सब्जियां ज़्यादा लें, भाप लें और पेट को साफ रखें। त्रिफला खा के पेट को साफ रखें। और गुनगुने पानी में इस समय यदि गले में दर्द नहीं है तो गुनगुने पानी में सलाद वाली चीजें, मूली छोड़कर, खीरा है, गाजर है, चुकंदर है, इसको थोड़ी देर गुनगुने पानी में छोड़ दें और तब वो खाएं। तो इससे पेट साफ रहेगा तो जल्दी सर्दी ठीक होगी। यदि बहुत ज्यादा सर्दी है तब नहीं खाएं, हो सकता है आपको दिक्कत हो सकती है। हाँ, अब यदि जुकाम पर हम आते हैं, तो जुकाम को ठीक करने के लिए थोड़ा समय लगता है। उस समय आप उबली सब्जियां यानी सूप का इंटेक बढ़ा दें, सूप ज़्यादा से ज़्यादा सूप लें। पानी का जरूर ध्यान रखें, 8 गिलास गुनगुना पानी पूरे दिन में लेना ही चाहिए। इसके अलावा नेचुरोपैथी ट्रीटमेंट में आप घर में भाप ले सकते हैं। एक बाल्टी में आधा बाल्टी पानी भर के और उसमें पैर रख के गर्म पाँव स्नान ले सकते हैं। तो उसमें बाल्टी में आधे बकेट पानी भर के और पैरों को उसमें डुबाया जा सकता है। और पानी में बैठने से पहले, पैर रखने से पहले 1 गिलास पानी पीना आवश्यक होता है, नहीं तो चक्कर आ सकता है। इसके अलावा नेचुरोपैथी सेंटर्स में स्टीम बाथ दिया जाता है, वो भी हो सकता है। हाँ, सरसों तेल में लहसुन पका के भी घरेलू रूप से मालिश की जा सकती है, उससे भी तुरंत आराम मिलता है। और धूप तो बहुत ही बड़ा, माँ प्रकृति द्वारा दिया गया बहुत बड़ा वरदान है। धूप तो आधे घंटा हर इंसान को लेनी चाहिए। और सर्दी जुकाम यदि है तो आधे घंटे की धूप और ज़्यादा ही आवश्यक हो जाती है। और इसके अलावा पेट की सफाई का एनिमा, यदि आपको संभव है घर में, तो एनिमा ले सकते हैं। और इस तरह से सर्दी जुकाम आप लॉन्ग टर्म में होने वाली बड़ी डिसीज से बच सकते हैं। नहीं तो ये सर्दी जुकाम यदि निरंतर बना रहता है तो कफ का, और इसको हम जब काढ़ा पीकर दबाते हैं तो वो जो कफ है वो गाढ़ा होकर खून में मिल जाता है और लॉन्ग टर्म में यही कोलेस्ट्रॉल, हार्ट डिसीज या स्टोन या सिस्ट के रूप में बदल जाता है। तो बहुत ही अच्छा है ये नेचुरोपैथी ट्रीटमेंट, आप इसको आजमा के देखें। एक बात और, 2 अक्टूबर से 10 नवंबर तक नेचुरोपैथी डे सेलिब्रेट किया जाता है महात्मा गांधी की याद में। तो आप अपने बच्चों को या आप स्वयं भी कौन बनेगा स्वास्थ्य रक्षक प्रतियोगिता में भाग ले सकते हैं। इसमें क्लास 6 से लेके क्लास 12 तक के बच्चों को 1000, 3000 और 5000 तक के प्राइज हैं। और बाकी इससे कम उम्र के बच्चे या आप सभी भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। सभी को इंटरनेशनल नेचुरोपैथी ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से सर्टिफिकेट दिया जाएगा। मेन मकसद ये है कि नेचुरोपैथी के प्रति अवेयरनेस पैदा करना, कि हम घर में ये छोटी छोटी बीमारियों से कैसे बच सकते हैं। हॉस्पिटल्स में हम अपना इतना खून पसीने का कमाई
हॉस्पिटल्स में देने की बजाय हम अपने खान पीन सुधार कर, अपनी दिनचर्या सुधार कर कैसे स्वस्थ रह सकते हैं। धन्यवाद।